हाँ मेरे दोस्त, वही बारिश जो आसमान से आती है, बूंदों में गाती है, पहाड़ों पर फिसलती है, नदियों में चलती है, नहरों में मचलती है, कुएं पोखर से मिलती है, खपरेलों पर गिरती है, गलियों में फिरती है, मोड़ों पर संभलती है, फिर आगे निकलती है। वही बारिश, ये बारिश अक्सर गीली होती है। इसे पानी भी कहते हैं। उर्दू में आब, मराठी में पानी, तमिल में कन्नीर, कन्नड़ में नीरू, बांग्ला में जौल कहते हैं, संस्कृत में जिसे वारी, नीर, जीवन पे, अमृत पे, अम्बु भी कहते हैं, ग्रीक में जिसे एक्वा प्यूरा, अंग्रेजी में जिसे वाटर, फ्रेंच में ओ और केमिस्ट्री में H2O कहते हैं। ये पानी आंखों से ढलता है तो आंसू कहलाता है, लेकिन चेहरे पर चढ़ जाए तो रुआब बन जाता है। हाँ, कोई शर्म से पानी पानी हो जाता है और कभी कभी ये पानी सरकारी फाइलों में अपनी कुएं समेत चोरी हो जाता है। पानी तो पानी है, पानी जिंदगानी है। इसलिए जब रूह की नदी सूखी हो और मन का हिरण प्यासा हो, दिमाग में लगी हो आग और प्यार की गागर खाली हो, तब मैं हमेशा बारिश नाम का गीला पानी लेने की राय देता हूं। तो ये कविता फिल्म थोड़ा सा रूमानी हो जाए में नाना पाटेकर ने इसका पाठ किया था।